କାର୍ଟୁନ ମାସ୍ଟର ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜିର ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଶିଖିବା ଯେ ଗୋଟେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର କାଓସ୍ ଯେଉଁଟାକି କେମିତି ୱାକ୍ ସାଇକେଲ କରିବ ୱିଥ୍ ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ। ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ବେଲ୍ ଆଇକନକୁ ମଧ୍ୟ ବଜାନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମକୁ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବା ପାଇଁ ମୋଟିଭେସନ୍ ମିଳିବ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କ ପାଖକୁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚି ପାରିବ। ଚଳ ସମୟ ନଷ୍ଟ ନକରି ଚଳନ୍ତୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଆଜିର କ୍ଲାସ। ମୁଁ ଗୋଟେ କ୍ୟାରେକ୍ଟରଟା ନେଇଛି, ଏ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ଆମେ ୱାକ୍ ସାଇକେଲ କରିବା। ତ ୱାକ୍ ସାଇକେଲ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ବତେଇଦେବାକୁ ଚାହେଁ ଯେ ମୁଁ ଯେମିତି ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କହିଥିଲି ଯେ ଆମର କୌଣସି ଜିନିଷକୁ ଆନିମେସନ୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ତାକୁ ରେଗିଂ କରୁ। ତ ରେଗିଂ କରିବା ପାଇଁ ହେଲେ ମୁଁ କ'ଣ କରିଛି, ଏଥିରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପଏଣ୍ଟକୁ ସେଟ୍ କରିଛି। ତ ମୁଁ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ବାହାରେ ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି, କ୍ୟାରେକ୍ଟର ବାହାରେ ଅଛି, ଏଇଟାକୁ ଗ୍ରାଫିକ୍ ଦେଖାଉଛି। ଆଉ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି, ଏହାର ଭିତରକୁ ଯିବି। ଭିତରକୁ ଗଲେ ଦେଖ ଏଥିରୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପାର୍ଟକୁ ମୁଁ ସିଲେକ୍ଟ କରିକିନା ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟିଭ୍ ଲେୟାର କରିଛି, ହେଲା। ତ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟିଭ୍ ଲେୟାର ମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପାର୍ଟକୁ ମୁଁ ଏଠି ଲେୟାର ବାଇ ଲେୟାର ରଖିଛି। ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପାର୍ଟକୁ ଯେମିତିକି ଏଇଟା ହେଡ୍, ତ ଏଠି ହେଡ୍ର ନାଁ ଦେଇଛି, ଏଟା ଲେଗ୍ ମାନେ କୋଉ ଲେଗ୍ର ପାର୍ଟ ତାର ନାଁ ଦିଆଯାଇଛି, ଯେମିତି ଏଇଟା ହେଲା ବଡି, ବଡିର ନାଁ ଦିଆଯାଇଛି, ଇଏ ଗୋଟେ ଲେଗ୍, ଆଉ ଟେଲ୍, ଟେଲ୍ର ନାଁ ଦିଆଯାଇଛି, ଯେମିତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ପାର୍ଟର ନାଁ ଦିଆହେଇଛି। ଆଉ ତାକୁ ରେଗିଂ କରିଛି, ରେଗିଂ କର ମୁଁ ଆଗରୁ ଜଣେଇଛି। ରେଗିଂ ମାନେ କ'ଣ, ଏହାର ଯେଉଁ ହଉଛି ପଏଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକୁ ସେ ସେଟ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼େ ଆଡମିସନ ପୂର୍ବରୁ, କାହିଁକିନା ଆମେ ପଏଣ୍ଟ ସେଟ୍ ନ କଲେ ଆଡମିସନ କରି ହେବ ନାହିଁ। ତ ସେଥିପାଇଁ ରେଗିଂ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ହେଉଛି, ଗୋଟେ ଆମର ବୋର୍ଡ ଟୁଲ୍ ୟୁଜ୍ କରିକି ଆମେ ରେଗିଂ କରୁ, ଆଉ ତା ସାଙ୍ଗରେ ଆମେ କ'ଣ ଗ୍ରାଫିକ୍ କରିକିନା ଆମେ ଏଥିରେ ପଏଣ୍ଟ ସେଟ୍ କରୁ। ବୋର୍ଡ ଟୁଲ୍ ସେଟ୍, ବୋର୍ଡ ଟୁଲ୍ ୟୁଜ୍ କଲେ ମଧ୍ୟ ଆମକୁ ଗ୍ରାଫିକ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼େ। ତ ମୁଁ ବୋର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବିଷୟରେ କହିନି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ପ୍ରାୟ ଆଡମିଟର ବୋର୍ଡ ଟୁଲ୍ ୟୁଜ୍ କରନ୍ତିନି, ଏମିତି ଗ୍ରାଫିକ୍ କରିକିନା ପଏଣ୍ଟକୁ ସେଟ୍ କରିକିନା ଆଡମିସନ କରନ୍ତି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆମର ଗ୍ରାଫିକ୍ ଅଲରେଡି ଆମର ରେଗିଂ କରାଇସାରିଛି, ଆମେ କେବଳ ୱାକ୍ ସାଇକେଲ କରିବା। ତ ୱାକ୍ ସାଇକେଲ କରିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫ୍ରେମ୍ରେ ଆମେ ଅଛୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫ୍ରେମ୍ରେ ଥାଇକିନା ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଏଇଠି ଏହାର ଯେଉଁ ଲେଗ୍ ଅଛି ଆମେ ଗୋଟେ କାମ କରିବା, ତା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଗୋଟେ ତଳେ ଗୋଟେ ଲେୟର କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, ଲାଇନ୍, ଏହାର ନାଁ ଦେବା ଲାଇନ୍, ଲାଇନ୍ ନାଁ ଦେବା, ଆଉ ଏଠୁ ତଳକୁ ପଳେଇ ଆସିବା, ଓକେ। ଆଉ ଏଠି ଗୋଟେ ଲାଇନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ଲାଇନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, କି ପ୍ରକାର ଇଆର ହୋଇ ଆସିନେ ଆଉ ଗୋଟେ କପି କରିଦେବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯେହେତୁ ଇଏ 3/4 ଆମର କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି, ଆମେ ଏହାକୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଲକ୍ କରିଦେବା, ଆମର ଇଆର ଦରକାର ନାହିଁ। ଏବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫ୍ରେମ୍ରେ ଦେଖିକି ଆମର ଏଇ ଯେଉଁ କାଉର ଲ୍ୟାଗ୍ ଅଛି ଦୁଇଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା, ଆଉ କ୍ୟୁ ପ୍ରେସ୍ କରିବା। କ୍ୟୁ ପ୍ରେସ୍ କରିକିନା ଆମେ ଏଇଠି ପଏଣ୍ଟକୁ ଏଠି ସେଟ୍ କରିଛୁ, ଏଇଠି ଆମେ ବସେଇବା ପଏଣ୍ଟ, ଠିକ୍ ଅଛି। ବସେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଏହାକୁ ଆଗକୁ ଆଣି ଆସିବା, ଓକେ। ପୁଣି ତା ସାଙ୍ଗରେ ଆମେ ଏଇ ଗୋଡ଼କୁ ଏଠି ଜୁମ୍ କରିବା, ଆଉ ଦୁଇଟା ଯାକ ସିଲେକ୍ଟ କରିକିନା ଆମେ ଏଇ ପଏଣ୍ଟକୁ ଏଠିକି ନେବା, ତାପରେ ଏହାକୁ ଆମେ ଏଠିକି ନେବା, ଓକେ। ଏଠି ନେଇ ସାରିଲା ପରେ ଯିବ, ଓକେ, ଆମେ ଯେହେତୁ ଲାଇନ୍ ଦେଇଛୁ, ଇଏ ହେଲା ପରେ ଆମର ଇଏ ଦେଖ କ୍ରସ୍ ୱାଇଜ୍ ହେଲା। ଆମର ଦେଖ ହ୍ୟୁମାନ ଆନିମେସନ୍ ଆମେ କ'ଣ କରେ, ଯୋଉଟା ମଣିଷର 2 ଲେଗ୍ସ ଥିବା ଯୋଗୁଁ ଆମେ 5 କି ଆନିମେସନ୍ କରୁ, ପ୍ଲସ୍ ତା ସାଙ୍ଗେ କ୍ରସ୍ ୱାଇଜ୍ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଆନିମେସନ୍ରେ କ'ଣ କ୍ରସ୍ ୱାଇଜ୍ ସାଙ୍ଗେ ଆମର ଲେଗ୍କୁ ବ୍ୟାଣ୍ଡ କରାହୁଏ। ତ ଏତେ 4 ଲେଗ୍ସ ଅଛି, ତ ହ୍ୟୁମାନରୁ ଆମର 4 ଲେଗ୍ସକୁ ଟିକେ ଡିଫିକଲ୍ଟ, ତେଣୁ ତାକୁ ମୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଖଟେଇବାକୁ ପଡ଼େ, ଇଏ କେମିତି ଆନିମେସନ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତେଣୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦୁଇଟା ତ ଆମର କ୍ରସ୍ ୱାଇଜ୍ ହେଇଗଲା, ତ ଏହାକୁ ବି ଆମେ କ୍ରସ୍ ୱାଇଜ୍ କରିବା, କିନ୍ତୁ ତାର ଅପୋଜିଟ୍, ଓକେ। ଇଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଆକୁ ଆସିଲା ମାନେ ଇ ଗୋଡ଼, ଏଇ ଯେଉଁ ଆମର ଇଏ ଫ୍ରଣ୍ଟର ଲେଫ୍ଟ ଗୋଡ଼ଟା ଆକୁ ଆସିଛି, ମାନେ ଇଏ ବ୍ୟାକ୍ର ଲେଫ୍ଟ ଗୋଡ଼ ପଛକୁ ଯିବ, ଓକେ। ତେଣୁ ଏହାକୁ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା, ଏହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା,
सीट दबे गला पुणी ताको एई पॉइंट रे एटे रखि देबो हां कि ओके ताप रे हम करबे याको पच को नेबो एई पच को नेबो आउट की एटे को रखि देबो देखो जोडे के हमर एटी एई जो पॉइंट रिपोर्ट्स बढ़ा बने बस देखि आउट की हां बस की पे गेल एथि चला परे हम को करबो यार बोल को आउ या को सिलेक्ट करबा आउ एटी ए पॉइंट बोल तो कि देला परे या को सिलेक्ट करबा एटी आपको आ गेस ओके आपको लेसो आउ प्लस का सिया को के एटी कनेक्ट करबा ठीक है जी ठीक है चला परे आ देखो हमर ये ना फ्रंट को आसी यार ऑपोजिट ये है ना तापर ये बैक को देखी आ यार ऑपोजिट ला ये माने ये बैक को गला माने ये फ्रंट को आसला ओके ये आपको आसला ये बैक को गला ये आपको आसला ये बैक को गला तर ऑपोजिट ओके माने ये दी गोड़ लेफ्ट साइड रो लेफ्ट साइड दी गोड़ ऑपोजिट जीवे आ से राइट साइड रो दी गोड़ तर ऑपोजिट आसी ओके ह्यूमन रो उल्टा ठीक है ये हम फर्स्ट फ्रंट एति के हिसाब रे हम बोलो कोन 20 फ्रेम को जीवा 20 फ्रेम रे पुनी से इडा एटी हम F6 करबा सॉरी हां F6 F6 कोला परे हमर जो फर्स्ट है जोडा होची लास्ट भी शेयर हो ठीक है पुनी हम मैट्रिक्स असेस हो मैट्रिक्स असे इडे F6 करियो एटी कोन करबा यार ओपन करबा एबे ए दीटा को याबो याबो सिलेक्ट करबो आओ ए पॉइंट को जीवा सॉरी ए पॉइंट हमर जो ठीक है ओके या को कने को करबा हमें आसीओ एटी की आउ टिक की एटी की तापर एटी को सिलेक्ट करियो फ्रंट राइट को सिलेक्ट करियो आउ एक पॉइंट को सिलेक्ट करबा आउ एटी ओके दो तापर ए को मन फॉर्म करियस ठीक है अब टिक की एटी ओके दो ये ही सेला करे हम यारो या को बैक को नहीं जीवा ये जूम कर दवा आओ या को 80% सेलेक्ट करो आओ या को कर देंगे बैक को नहीं जीवा ओके आओ या को सेलेक्ट करो या को सेलेक्ट करो आओ या को ना फ्रंट को नहीं ओके तो काम रिलेटेड ये हो जी ये चला करो ये काम ठीक है तो कोने आ जाओ यदि वैसे हो जड़ के हमें को हम ये बस ठीक है ओके इसे लगते हैं हमें ठीक हो गया क्लासिक ट्वीन दे दो हमार ए लाइन पर लिखो हमार लाइन को छोड़ के क्लासिक ट्वीन दे दो ये हम क्रॉस वाइज वर्क साइकिल ही होला या को हमें अभी एडवांस वर्क साइकिल कर लो एडवांस वर्क साइकिल कर हमें लो हम को करबा ये देखो इति क्रॉस वाइज ओके इति जे प्रॉब्लम हो त हमें देखो शॉर्ट आउट करबे परे हमें को को करे 5 पुजबा सॉरी 5 को इति हमें 5 रे डबल क्लिक करियो एब्सिस क्लियर करबे 15 को जीवा एब्सिस क्लियर करबे आउ फर्स्ट क्वेश्चन एट को बोलवा हमें एट देखो हमें तो फर्स्ट थाई कि ना जेले 5 को जीवा गुडी हिस्सा ध्यान देबा रे फ्रंट लेग रो को गोड़ा आकु आसु छे ताको ध्यान देबा सेम ती बैक रो को गोड़ा आकु आसी
फाइव थकना ये फाइव की थकना आम कौन करवा फ्रंट आउ बैक कौ कौटा आगे आसमें बैंड कर देखो आग गोड़ पच को जाऊँ आउ फ्रंट रग गोड़ा पच को जाऊँ आउ पच गोड़ा आगे आज ठीक अच्छे तेणु आम कौन करवा यू सिलेक्ट कर सिलेक्ट कर सरी या नहीं केवल तौटा आम सिलेक्ट कर बैंड कर ठीक है जो कि मान प्रॉब्लम हो देखा या बंद करदे पुणी या बंद करदे आसला ये कम प्रॉब्लम देखिए या रखेद ओके ये है आम दीटा के शो करदे ओके आम कौन कर फाइव की थे ना आमर ये पट गोड़ देख अभी चेक करूँ ये देख आम बैक लेफ्ट गोड़ आगे आसूस तो मैंने ये गोड़ को आम या पच को बैंड कर ओके पच को बैंड कर दिखे रख तापर आम जी कौटी देख ये आसला ये आसला मैंने ये गोटे गोड़ आम कम होगा फाइव रु टेन को जी आम फिफ्टन जावा पूर्व आम ये चेक करवा कौ गोड़ा अच्छी आपको आस आम कि बंद अच्छे बंद अच्छे बंद अच्छे देखीद चेक कर सब ठीक अच्छे तेणु आम टेन रु आम जो फिफ्टन को जी टेन रु फिफ्टन गला बेलू देख आम ये चेक करवा देखो ये आम दिगड़ उपकृत टेन रु टेन रु फिफ्टन को जी देख ये कौ गोड़ा उपक अच्छे चेक कर टे चेक कर देख टेन रु फिफ्टन को देख ये गोड़ा आगे अच्छे तो ये गोड़क आम गोड़क आम बैड कर ठीक है आगे तल को ओके आसानी ये टेन रु फिफ्टन को जो जीवा देख गोटे गोड़ कम हो फिफ्टन थकना आम यार अपोजिट गोड़ जोटा कि आम आगे आसा आसे देख ये टेन रु फिफ्टन को आसला बेलू पछ गोड़ रईट गोड़ आगे आस पक्ष रईट गोड़ यहीटा आगे आसे तेनाली आम कौन करवाई बैंड करदे ठीक है बैंड करदे आम यह वर्क सेकेंड कर किसी प्रॉब्लम देखो देखो ये प्रॉब्लम देखो या कोटी में अब ठीक अच्छे आउ चेक कर कौन कौन प्रॉब्लम देखो देखो ये फाइव रु आसला बेलू कौ कौ गोड़ ठीक अच्छे सब गोड़ ठीक अच्छे फाइव रु टेन गला बेलू फिफ्टीन फिफ्टीन गला कौन कर सब गुड़ ओके देखिए ओके ये सब ठीक अच्छे अच्छा ये है मोर वर्क सेकेंड है सांगे आम यार कौन करवा ये जो काच अच्छे या कोमेंट देवार अच्छे देख ये देख आम ये फाइव मानने वन रु फाइव को लास्ट वन रु फाइव को आसला बेलू जो ये गोड़ा ये गोड़ा जो भूमि पड़ू से कौन हो कौन होने ये देख आग को जो आसो तो ये कौन हम ये काचटा ये टी एपटे मुह कर ओके एपटे मुह कर फाइव रु पी फिफ्टन को टेन रु फिफ्टन को जब देख टेन रु फिफ्टन को जब पे सेम एटा कहीं गोड़ प्रेसर पड़ला ओके ना ये गोड़ प्रेसर पड़ ला पुणी आगे ये जब ऐसे
ଦରକାର ଫଲୋ ଥିବା କଥା ଓକେ ଏୟାର ମୁଭମେଣ୍ଟ ହେଇଗଲା ଏୟାର ମୁଭମେଣ୍ଟ ହେଇସାରିଲା ପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଇଆଡ଼ୁ ପୁଣି ଫାଇଭ କୁ ପଳେଇ ଆସିବା ୱାନ୍ ଟୁ ଫାଇଭ କୁ ଆସିବା ୱାନ୍ ଟୁ ଫାଇଭ କୁ ଆସିଲା ବେଳେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଆଉ ଦେବା ଏବେ ଆମେ ୱାର୍କ ସାଇକେଲ ଚାରି ଗୋଡ଼ ହେଲା ଏବେ ଆମେ ଏହାର ବଡି ସାଙ୍ଗେ ଖୋଲିବା କାହିଁକି ନା କାହିଁକି କେବଳ ୱାର୍କ ସାଇକେଲ ଚାରି ଗୋଡ଼ ହେଲେ ତ ହବନି ନା କାହିଁକି ନା ଗୋଟେ ଗାଈରେ କିମ୍ବା ଗୋଟେ ବଳଦରେ କିମ୍ବା କୌଣସି ଆନିମାଲ ଫୋର୍ ଲ୍ୟାକ୍ସ ବାଲା ଯେଉଁ ଅଛି ୱାର୍କ ସାଇକେଲ କଲା ବେଳେ ତାର ବଡି ବି ତା ସାଙ୍ଗେ ଖୋଲିବା କଥା ତ ଖୋଲିଲା ବେଳେ ଗରମ କରିବା ଏଇଠୁ ୱାନ୍ ଟୁ ଫାଇଭ ହେଲେ ଯିବା ଦେଖ ଘୁମିରି ଯେତେବେଳେ ପଡ଼ୁଛି ଏଇ ଗୋଡ଼ ଏଇ ଗୋଡ଼ ହେଇ ରହୁଥିଲେ ଫାଷ୍ଟ ଘୁମିରେ ପଡ଼ିଲା ତ ଆମ ଶରୀର ଉପରକୁ ଆସିବା କଥା ଦେଖ ଆମ ରିଏଲ ଲାଇଫରେ ଆମେ ଯଦି ମଣିଷ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ୱାର୍କ ସାଇକେଲ କରୁ ପାଦ ତଳେ ଗୋଟେ ପଡ଼ିଲା ମାନେ ଆମ ଶରୀର ଟିକେ ଉପରକୁ ଟେକି ହୁଏ ତ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେବାନି ଆଉ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଏଇଠୁ ଟିକେ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ତିନିଟା ପଏଣ୍ଟ ନେଇଯିବା ତିନିଟା ପଏଣ୍ଟରେ ଆମେ କ'ଣ ଏଇଟା ୟାକୁ ଚେକ୍ କରିଦେବା ଟିକେ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଆମେ ହଁ ଏବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଏଇଠି ଫାଇଭ ରହିକିନା ଆମେ ୟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେବା ପୁଣି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେଇକିନା ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଏଇ ଏଇ ଗୋଡ଼କୁ ହଟେଇ ଦେବା ଆଉ ଏଇ ଗୋଡ଼କୁ ଅନସିଲେକ୍ଟ କରିବା ଠିକ୍ ଅଛି ଆଉ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ୟାକୁ ଏକ ଦୁଇ ସରି ପୁଣି ସିଲେକ୍ଟ ହେଇଯାଇଛି ୟାକୁ କ'ଣ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ଆଉ ହଁ ଠିକ୍ ଅଛି ଏବେ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଏତିକି ନେବା ଏତିକି ନେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମର ଯେଉଁଟା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଦେଖିଲା ସେଟାକୁ ଆମେ ଠିକ୍ କରିଦେବା ଦେଖ ଏଠି ଆମେ ଏଇ ପଏଣ୍ଟକୁ ଏଠିକି ନେଇଯିବା ଆଉ ଏଠିକି ଏଠି ଜଏଣ୍ଟ କରିଦେବା ଓକେ ଏହାର କାମ ସରିଲା ମୋର ପଏଣ୍ଟ ଏଠି ଏଇ ପଏଣ୍ଟଟା ଏଠି ନେଇଯିବା ଓକେ ତା ସାଙ୍ଗରେ ଏଇ ଗୋଡ଼ଟା ବି ଯେଉଁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଦେଖୁଛି ନହେଲେ ଆମେ ଇଏ ସାଙ୍ଗେ ମ୍ୟାଚ୍ କରିବ ମ୍ୟାଚ୍ ହେଇଗଲା ଓକେ ଓକେ ଦେଖ ଏବେ ଆସିଲା ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏବେ ବଡି ମୁଭମେଣ୍ଟ ଆମେ କ'ଣ ହେଇ ଦେଖୁ ଏଇଠୁ ଆମେ ୱାନ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍ ୱାନ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍ ଯେତେବେଳେ ଆସିଲା ଦେଖ କମ୍ ବଡି ମୁଭମେଣ୍ଟ କରୁଛି ତ ସେତିକି ହଉନି ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଏହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେବା ଆଉ ଇଏ ପଏଣ୍ଟକୁ ଏଠିକି ନେଇ ଆସିବା ଇଏରୁ ଏତିକି କରିଦେବା ଓକେ ଦେଖ ଏବେ ବଡି କିଛି ମୁଭମେଣ୍ଟ ଦେଲା ତା ସାଙ୍ଗରେ ଏଇଠୁ ବଡି ମୁଭମେଣ୍ଟ ଦେବା ସାଙ୍ଗେ ଦେଖ ଏଇଠୁ ଏଇଠି ଆସିବାରେ ଯେଉଁ ପାଦଟା ତଳକୁ ରହୁଛି ୟାର ମୁଣ୍ଡଟା ଏ ସରି ଏଇଠି ରହିବା ଆଉ ୟାର ହେଡ୍ ଯେଉଁ ରହୁଛି ହେଡ୍ଟା ଟିକେ ତଳକୁ ଆସିବ ତ ଆମେ ଯଦି ୱାର୍କ ସାଇକେଲ କରୁ ମୁଣ୍ଡଟା ତଳକୁ ଆସେ ଓକେ ଏଇଠି ଦେଖ ପାଦ ଯେହେତୁ ତଳକୁ ପଡ଼ୁଛି ପାଦ ତଳକୁ ପଡ଼ିଲା କିଣି ବଡି ଉପରେ ଚଢ଼ିବ ମୁଣ୍ଡ ତଳକୁ ଆସିବ ଠିକ୍ ଅଛି ତା ସାଙ୍ଗରେ ୟାର ଟେଲ୍ ଟେଲ୍ର କାମ କ'ଣ ଦୁଇଟା ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ଏଇଠି ପଏଣ୍ଟ ଦେବା ଆଉ ୟାକୁ ଏପଟ କରିଦେବା ଓକେ ୟାର ୱାନ୍ ରୁ ଫାଇଭ୍ର ପଏଣ୍ଟର କାମ ଆମର ସରିଗଲା ପୁଣି ଆମେ ଟେନ୍ ରୁ ଫିଫ୍ଟିନ୍ କୁ ଯିବା ତ ଟେନ୍ ରୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଫିଫ୍ଟିନ୍ କୁ ଯିବା ସେମ୍ ସେମିତି ଟେନ୍ ରୁ ଫିଫ୍ଟିନ୍ କହିଲେ କ'ଣ ହବ ଦେଖ ଏଇଠି ମୁଁ ଚେକ୍ କରୁଛି ଏଇ ଦେଖ ଯୋଉଟା ଭୂମିରେ ପଡ଼ିବ ମାନେ ଦେଖ ଏଇଠି ଫିଫ୍ଟିନ୍ କଲା ବେଳକୁ ଯୋଉଟା ଭୂମିରେ ପଡ଼ିଛି ଏଇ ଯୋଉ ଟେନ୍ ରୁ ଫିଫ୍ଟିନ୍ କୁ ଯିବ ଯୋଉ ଲେଫ୍ଟ ଭୂମିରେ ପଡ଼ିଲା ଏଇ ଯୋଉ ଫ୍ରଣ୍ଟ ରାଇଟ୍ ଆଉ ବ୍ୟାକ୍ ଲେଫ୍ଟ ଓକେ ଏ ଦୁଇଟା ଭୂମିରେ ପଡ଼ିଛି ତ ପଡ଼ିବା ତୁମକୁ ସେମ୍ ସେମିତି ଆମେ ବଡିକୁ ଏହାର କ'ଣ କରିବା ମୁଭମେଣ୍ଟ ଦେବା ତ ଏହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ଏମିତି ଠିକ୍ ଅଛି ପୁରା ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେବ ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ୟା ୟାକୁ ଅନସିଲେକ୍ଟ କରିବା ଯେଉଁ ଭୂମିରେ ପଡ଼ିଛି ଏଇ ପାଦଟାକୁ ଆଉ ୟାକୁ ଅନସିଲେକ୍ଟ କରିଦେବା ଠିକ୍ ଅଛି ଆଉ ପଏଣ୍ଟ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ତିନିଟା ପଏଣ୍ଟ ଦେଇଦେବା ଯଦି ଏଥିରେ କିଛି ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ ନେଇଛି ଓକେ ୟାକୁ ଆମେ ଏକ ଓକେ କରିଦେବା ଦେଖ ଏଥିରେ ୟାକୁ ଇଏ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଦେଖିଛି ୟାକୁ ଆମେ ଟିକେ ଏକ ପଏଣ୍ଟ ଯେଉଁ ଅଛି ଏଇଠିକି ଆଣି ଆସିବା ଓକେ ଆଉ ଟିକେ ଜୁମ୍ କରିକି ଏହାର ମ୍ୟାଚ୍ କରିଦେବା
ओके पुनी पॉइंट जो भी थिला सीरीज पॉइंट नहीं हुआ ओके ठीक से दी ए पॉइंट में जो यार भी हमें कौन करेगा ए पॉइंट को ए जो पॉइंट है जी ए पॉइंट को हम कौन करेगा ए ट्रक के द्वारा और यहाँ पे शिफ्ट तो होएगा ना एक और जो ऊपर उठाने का ओके ऐसे मैच कर दो ओके एक ही सलाह पड़े आम ये पॉइंट को जो उठी थी ना सही रे पॉइंट को ही रोकी लगा इसे ना या कुछ सेव कर दो यार कम होएगा ना तब पड़े आमे आउ उठ काम करेगा या को पुनी सिलेक्ट कर दो ओके आउ ए पॉइंट को तो पुनी इसमें सेम जिंदी हम को ऊपर वाले ट्रिप ट्रेस कर दो इन्हें ट्रेस कर दो आउ ये हेड को को एवे सीधा हो उठी के तल को नहीं जावा ओके देखो एवे के दियो छी एवे देखो फास्ट टू 5 अगला मोड़ा तल को आसला 10 टू पुनी 10 टू पुनी 15 को 15 को आसला रे पुनी सेम 10 टू 15 को आसला रे सेम मोड़ा तल को आसला मोड़ा तल को आसला आ देखो एठी आसला मोड़ा सीधा हो गेला ओके जे माने फास्ट जो मोड़ा थला लास्ट में सही होगा तेनु 5 रो 10 रो मुंडाटा थे तल पास हो देखो इठी जुड़ा छि अब हमर इथरे भी 10 रे भी सीया सीधा छि तल पास ला मुंडाटा के आठ के तल पास हो जस राइट इके बैसे ओके ये ल वर्क सेट ठीक है जी यदि ही चला पड़े हमारे बॉडी में वाले अच्छा हमें गुटे जैसे तेरे लास्ट को लाने ये चीज कॉलर बस लोगों हमारे टेल को मोमेंट दबा रही टेल का मोमेंट दे दी ये पॉइंट को मीटर सेट करवा अब इटी इटी को लगा देंगे ओके तासे ये रहो चीज़ दिया हमने बोले जैसे काम करवा इटी पाइप का फेंक दे मत यो ये टेल को ये पकड़ के बैंड कर दवा ये 15 बस ली टेल को ऊपर उठ के बैठ कर दो या बोले टेल खोली बात समझ गया टेल लो बार जो चुट्टी लगा हुई से भी मोमेंट लो ओके अच्छा ये बोला हमारे काम ये है हमारे वर्क साइकिल ता संग रे हमारे यार हम हेड तो मोमेंट है लावे यार यार को मोमेंट दे वाली चीज यार को मोमेंट दे वाली चीज है हमें कौन करेगा सेव कर देगा यार हेड भीतर भेजेगा हेड भीतर को बोला कि हमें इठी 20 करते हैं फ्रेम क्लियर करवा जितना हमें बाहर 20 कर चुं F6 एटी F6 एटी F6 एटी F6 ये सब ही चला पड़े हमें कौन करवा हमारे जितने कीपर फाइव रे आओ 15 रे हमें की फ्रेम का दवा ठीक है जब फाइव रे हमें ये पॉइंट को जीवा आओ जी ये तोड़ को दवा ये तो कानो तोड़ को वैसे आसे মানে গুড়ে অ্যানিমাল ড্র যেগুলো কানটা তো মানে অপ ডাউন হয়ে তল হয়ে আমার অপ ডাউন অপ কেন অপটা উপরে ছিল যে অরিজিনাল ছিল ফার্স্ট ফ্রেমটা যেটা কেন অরিজিনাল ছিল এবে হাইট ব্যাংক ডাউন আসছে ঠিক আছে দেখো তাহলেটা এ অফ এ ডাউন অফ ডাউন ই আসল ঠিক সেমতি এটিকে পড়ে আসো 15 কো 10 নো 10 এর মধ্যে সিনা অপ আছে দেখো এটি উপরে যে অরিজিনাল পজিশন আছে অপ রে আছে এটি হচ্ছে ডাউন তাহলে এটি আমি এটাকে সিলেক্ট করব डाउन कर दो ओके ये टाको मैं दो ठीक है डाउन कर दो ओके देखो ठीक है जी तो अभी मैं आपको क्लासिक टू दे दो सब को सिलेक्ट करी क्लासिक टू दे दो और ये अप डाउन ये चेंज ओके जब तेरी कॉम आसी मतलब ये फाइव लोटी कॉम आसी ये रोटा कॉम कर दीजिए और टिक किया को डाउन कर दो ओके ए प्रकार है तब हमें करो बैक पड़ेगा ओके ए टू हमें बैक पड़ेगा बैक कोला पड़े हमें कौन करेगा
ये देखो आमर वर्क साइकिल बढ़िया है ना। वर्क साइकिल ठीक अच्छे गोटे जिनस करें ये गोटे जिन कर रकाच ये थली को आम मुमेंट देचु ना ना मुझे जाना ना। देख ये फाइव रु देख ये वन ये गैप नौ ओके तो या को आम कौन करवा तर ओरिजिनल पोजीशन रे ये एंटे रहबो ओके। तो एटू जेले एरिया आसला ये पट आसला मोहन आ एठी आसला कि ए प्रकार एठी आसला माने ए प्रकार ओके ठीक है। देखि दो यार दिया है जी मोमेंट को देना ये यार मोमेंट दिया है जी अरे ये भी किसी टीम प्रॉब्लम देख लिया होगा लैग रो किसी प्रॉब्लम देख लिया ये देखो ना आगो लैग ठीक हो जी ए टू बैक को लग देखो ए टू देखो ए टू प्रॉब्लम देखो जी एडिक सलाग नहीं या कमिटी सेट कर दो ठीक है। आओ ये लग ये पड़ा ये लग ठीक हो ची ये लग ठीक प्रॉब्लम हो गया पॉइंट आसो एठी जदि प्रॉब्लम देखो जी ताले हम कोन करबा एठो आरंभ लगनी एठी ठीक हो जी ठीक है। नहीं जो प्रॉब्लम देखो जी क्या मैं F6 कर दो उन्हें नेक्स्ट को सर्व एटी F6 कर दो किसी प्रॉब्लम यदि जी या को सेट कर दो ठीक है। उन्हें आउट ऑफ F6 आउट F6 कर दो एबे जो मूवमेंट थी प्रॉब्लम थी ये देखो ठीक है सला कि आ ठीक है तौर को आसो ये प्रकार सेट कर दो। ये को ठीक से तौर बनाई से एबे 18 प्रकार मुंडा ठीक है। तो लास्ट ट्रैक का असली ये ठीक ठीक कर दिया आपको ओके। तो पावर सेट ले अभी ठीक है। अभी हमें यदि प्ले कर दबा एटू एट की जीवा लूप प्ले बैक करवा और ठीक प्ले कर हमर जो एटी देखो राइट ईयर टा टिके कम हलो छी ठीक है जी। या को हम बंद कर दो राइट ईयर को हम मोमेंट दे दो आओ तेरे हेड विजर रहियो हेड विजर हो जी ना हमर एटी ठीक है। सो ईयर को जीवा एटी की ये पढ़ लियो ठीक है जी। एबे देखो एबे ठीक है जी आउ 85 पे जीवा
बाहर को जीवन ओके एबे हम बॉक्स के ये ले ओके तमे एटू एबे बाहर को आबे पड़ेगा एटू से हमें प्ले बैक कर प्ले लूप प्ले बैक अछि हम एटी प्ले कर एबे बॉक्स के ठीक है अबे हम को करबा को बॉक्स हेला परे आमे एबे यार संगे बैकग्राउंड ऐड करबा बैकग्राउंड ऐड करबे हेले हम को करबा ई काउ को आमे को करबा आमरे रे गो बिजी होसी मोर बैकग्राउंड रोके छी ये देखो रे बिजी बिजी होसी यारो बैकग्राउंड रो भीतर को जीवा ठीक छ ये बाहर आमे होछु आ देखो हम भीतर को पले आसी हम देखो अभी फिलहाल बाहर आछु हला एडी ग्राफिक देखो छी हां आ उठी हमें बिजी लिखाई छी बिजी रो बाहर आछु या को जेतु हमें ग्राफिक करछु यार भीतर को जीवा ओके और क्लिक करियो भीतर को जीवा देखो हम भीतर गली सीन 1 सिंपल पको बोला हला ठीक भीतर गली आईडी वो एरा बिजी गुटे ए याकु देखो एटा गुटे पार्ट आ एटा गुटे पार्ट दीटा को मु दीटा लेयर रखी एटा गुटे लेयर एटा लेयर तो एटा जो अछि ये हला हमर बिजी इते लिखि दो हम बिजी बिजी आ ये हो जाय एटा ग्रास आ ये हमर दबा ग्रास ये ना ग्रास दबा आ यारो मझरे गुटे लेयर क्रिएट करबा ठीक अछि एटा गुटे मझरे लेयर क्रिएट करबा आ हमें लिखि ए काओ को हमें एठु एठु आनी आसबा एठु अनुभव करबा कट करबा आ हम एठु एठि पेस्ट करबा एठि पेस्ट करबा ठीक अछि त एठु देखो हमर काउटा ई बैकग्राउंड रूप ते छोटो अछि तो बैकग्राउंड को मैच करिक ना हम करबा को काउ बड़ बड़ अरे हम गुटे जेसो बोली गला यार भीतर को जाई यार जो लेयर अछि याको हटे दो जे लाइन लेयर अछि याको हटे दो ठीक अछि हमर काम नै तापर बाहर को बोलियासो आउ ई जो काउ अछि देखो बिजी को देखिक ना काउ डा को बड़ बड़ ठीक ना बैकग्राउंड अनुसार हम कैरेक्टर को सेट कर एटी कैरेक्टर रहलो तापर हम को करबा ये तीनटा सेटिंग है ना हम एटी लाइन क्रिएट करबा केते हम एटी केते 60 160 लाइन क्रिएट करू जो काउ को छाड़ दे आम कौन कर ग्रास आउ बीजी ये दुईटा लाइन को आम F6 कर सारे आम कौन कर ऑटोमेटिक नब ये ठीक अच्छे आम की फ्रेम देवा दरकार नहीं आम कौन कर या छोट कर आउ या को सिलेक्ट कर दबा टोटल को ठीक अछि आउ काउ को हम सिलेक्ट करबा आउ या को हम एटी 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 मोमेंट नै जेबा ठीक अछि एतकी मोमेंट नै सेला परे हमरा को बोलबा इथरे ओ इथरे ए दी देम कोला क्लासिक टेन दबाय दे स्लो हो जी
ଆମ କ୍ଲାସିକ ନେଇ ହେଇସାରିଲୁ, ଓକେ କ୍ଲାସିକ ନେଇ ହେଇସାରିଲା ପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବାକୁ ଦେଖ ଏଠି କାଉ ବକ୍ସ ସାଇକେଲ ହେଉଛି, ଆମେ ଏଥିରେ ଟିକେ ପ୍ଲେ କରି ଦେଖିବା। ଓକେ ଏଠି ଫାଷ୍ଟ ଫୁଡ଼ ହେଇକିନା ଆମେ ଏହାକୁ ବନ୍ଦ କରିଦେବା ଆଉ ଏହାକୁ ପ୍ଲେ କରିଦେବା। ओके एक बार ये जूम कर दूं और हम क्लिक करें। ओके ठीक है। तो हमें देखो ये यदि हमें बैकग्राउंड को हमें या को म्यूट कर दबा और या को म्यूट कर दबा। ओके और केवल काउ को बॉक्स की लगा देखो कौन हो सही स्लो हो। ओके ये तो ऑन कर दो, एबे में आपको बैक कर दो बाहर को आसो का बॉक्स के लेना। एबे ये हमें 160 पर दे देना, 160 पर देना हमें फ्रेम दे दो 160 160 हां 160 पर देना एक एक कर दो। ओके एक पे देना पड़े हमें कंट्रोल एंटर कर दो। ଆମ୍ବ ବକ୍ସ କି ଠିକ ଅଛି, ଏବେ ଆକୁ ଆମେ କ'ଣ କରିଦେବା। ଓକେ ଆମେ ଏଥିରେ ଯଦି ଚାହିଁବା ୟା ପରେ ଆମେ ଯଦି ସାଉଣ୍ଡ ଦେଇପାରିବା, ଏଠି ଅଡିଓ, ଏଠି ଆମେ ଗୋଟେ ଲେୟର ନେଇକିନା ଏଠି ଅଡିଓ ଦେବ, ଆମ ପାଖରେ ଗୋଟେ ଅଡିଓ ଅଛି, ଅଡିଓ ଗଡ଼ିଗଲା ଅଡିଓ, ଏଇଟା ଆମେ ଏଠି ଟ୍ରାକ୍ ଅନ୍ ଟ୍ରକ୍ କରିଦେବା ଆଉ ଏଠି ଛାଡ଼ିଦେବା। ठीक है जी एटी ऑडियो दे देबा तो कई पर ज्यादा आसीला एटी हमें F6 पर देबा एटी F6 ऑडियो को आउट रेडी पोर्ट कर देबा एटी हम ऑडियो चल देबा। ओके एबे ये देखबा ऑडियो ये पर पड़ी आसीला, एबे हमें चाहिए वाले दी या को प्ले कर देखि मारो। ठीक है जी ये हूँ मोर काउ वर्क साइकिल। आम ए ट्रायल जो करवा लूप प्ले बैक कर लेकिन आम वर्क साइकिल कर। ओके लूप प्ले बैक को बंद कर दूंगा। ये है नाम काउ बॉक्स है। ठीक है जी अभी हमें एंटर मार के देखो कंट्रोल एंटर। ये आम वर्क साइकिल। आज वर्क साइकिल आपको कमी लगेगा आपने कमेंट बक्स मानते निश्चित जन तेणु धन्यवाद।